अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम ऑल व्यूअर्स। एक दफ़ा फिर से जी हायर स्टोर पे करें। और हायर कंपनी का पाकिस्तान में अगर मैं बात करूं, डॉलन्स ने लॉन्च किया था जी अपना एक रेफ्रिजरेटर नो फॉस। ओवरऑल अगर हम कंपेयर करें तो इस वक्त हायर ने साल 2026 में 488 IFFB जो इनका नो फ्रॉस्ट रेफ्रिजरेटर है वो इस वक्त दी है। इससे पहले हायर ने जितने भी रेफ्रिजरेटर दिए आपको सामने जितने भी नज़र आ रहे हैं, नीचे जो हमारे डिस्प्ले पे लगे, ऊपर जो लगे हुए हैं, ये सारे के सारे आप बेसिकली डायरेक्ट कूल के साथ होते थे। नो फॉस्ट लोग मांगते थे और जो इम्पोर्टेड नो फॉस्ट है वो उसकी तो कीमत काफ़ी महंगी है अगर आप कंपेयर करें। ये भी इम्पोर्टेड है 100%, यहाँ का लोकल मैन्युफैक्चरिंग ये नहीं है। हायर का HRA488 IFFB जो 2,35,000 का हमारे पास इस वक्त डिस्प्ले के ऊपर लगा हुआ है, सुपर इन्वर्टर है और जिसको कहा जाता है कि फुल ब्लैक कलर के साथ 100% इम्पोर्टेड, 10 साल की कंप्रेसर वारंटी, 3 साल की इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की वारंटी के साथ इस वक्त हमारे डिस्प्ले के ऊपर अवेलेबल है। नो फॉस्ट और जो आपका डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर है उसमें जो बेसिक डिफरेंट है वो ये है कि जी आपका जो ये वाला रेफ्रिजरेटर है इसके अंदर उस तरीके से बर्फ़ नहीं जमती कि यार हर चीज़ को बर्फ़ नहीं बनाता। जो चीज़ जिस तरह माइक्रोवेव में जो चीज़ आप गर्म कर रहे हैं तो प्लेट नहीं गर्म कर रहा, वही जो खाली उस तरीके से है जो आपका आइटम है वो उसको वो फ्रीज कर देता। तो इसके अंदर भी ये बात होती है। इसकी मिसाल आप उसी तरीके से लेके जिस तरह इलेक्ट्रिक माइक्रोवेव ओवन होता है या जो आपका दूसरे वाला एक माइक्रोवेव ओवन होता है, एक इलेक्ट्रिक इंडक्शन ओवन होता है। तो मैजिक कूलिंग के साथ एक तो इसके अंदर ये फायदा है कि बर्फ इसके अंदर साइडों के ऊपर और हर जो आप चीज़ रखते हैं उसको बिल्कुल वो उस तरीके से फ्रीज नहीं करता, इवन कूलिंग करता है, हर तरफ यकसा कूलिंग इसके अंदर होती है। मैजिक जोन का तो आपको ऑलरेडी बता दिया, ऊपर इसको आप देखें मैजिक जोन का वो रखा हुआ है। नीचे वाला जो इसका बॉक्स है ये बहुत बड़े साइज का बॉक्स इन्होंने इसके अंदर रखा है। ऊपर भी अगर आप उसको देखें मैजिक कूल या फ्रेश टेक जो है मिनिमम मैक्सिमम आप अपने हिसाब से फ्रीजर जो टेम्परेचर है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। आइस मेकर इसका आपको सामने नजर आ रहा है, उसको भी आप अपने हिसाब से ग्लास में बर्फ डालनी है या कोई चीज़ करनी है तो वो भी आप अपने तरीके से बेहतर तरीके से उसको आप कर सकते हैं। मॉडल नंबर है जी HRA488 IFFB जो इवन कूलिंग के साथ इस वक्त 160 वाट में आपको कंपनी दे रही है R600 गैस के साथ। टोटल जो इसका वजन है नेट वेट अगर आप उसको देखेंगे तकरीबन 62 kg है, तो बहुत बेहतरीन किस्म का। अगर आपको पाकिस्तान में कोई पाकिस्तानी ब्रांड का नो फास्ट इन्वर्टर चाहिए तो आप हायर का 488 IFFB देख सकते हैं जो 10 साल की वारंटी में 2,35,000 रुपए के साथ हमारे पास डिस्प्ले के ऊपर अवेलेबल है। आप यहाँ पे भी आके देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा घर भी इसको मंगवा सकते हैं।